شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن حکیم کے 15ویں پارے کی تفسیر کا خلاصہ پیش خدمت ہے. اسراء کے بیان سے سورہ بنی اسرائیل کا آغاز ہو رہا ہے. یہ ایک سفر ہے موسٹ اسٹرینج, انتہائی حیرت ناک, اور اس ایک سفر میں دو سفر ہیں. ایک ہے مکہ سے بیت المقدس تک, یہ زمین سے زمین کا سفر ہے, اور دوسرا سفر ہے معراج, بیت المقدس سے آسمان تک اور آسمان کے آگے تک. تو گویا ایک تو یہ سفر انتہائی حیرت انگیز ہے, ایسا سفر اس کائنات میں کسی انسان نے نہیں کیا ہے اور کسی کو ایسا سفر نصیب نہیں ہوا ہے. اس وجہ سے یہ سفر انتہائی حیرت انگیز ہے. اور دوسرے, اس ایک سفر میں دو سفر ہیں, ایک زمین سے زمین کا سفر ہے اور ایک زمین سے آسمان کا سفر ہے. تو زمین سے زمین کا سفر یہ بیت الحرام سے بیت المقدس تک یہ اسراء کہلاتا ہے, اور بیت المقدس سے آسمانوں کا سفر یہ معراج کہلاتا ہے. معراج کا بیان سورہ نجم میں ہے, یہاں اسراء کا بیان ہو رہا ہے. فرمایا گا سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير. یہ کیسا کلام ہے یار, اتنا سسٹمیٹک ہے, الفاظ نہیں ہے کہ اس کی خوبصورتی کو بیان کیا جا سکے. الفاظ ایسے رکھے ہوئے جیسے لڑی میں موتیوں کو پرو دیا گیا ہو. ایسے لفظ سبحانہ سے اس واقعے کا بیان ہو رہا ہے, اور سبحانہ جو ہے یہ کسی حیرت انگیز چیز کے اوپر ہوتا ہے, یہ کسی حیرت انگیز چیز کے وقت یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. سبحان, اس کا مطلب یہ بات اور یہ چیز جو بیان کی جا رہی ہے بہت ہی حیرت انگیز. تو پاک ہے وہ ذات جس نے سفر کرایا اپنے بندے کو. اس میں ایک لفظی نقطہ ہے, وہ یہ کہ اسراء کہتے ہیں رات میں سفر کرنے کو, تو لیلن لانے کی کیا ضرورت تھی؟ اسراء کا مطلب تو تھا رات میں سفر کرنا, پھر لیلن لانے کی کیا ضرورت تھی؟ اسراء میں ہو تو وہ مفہوم آ گیا نا, تو پھر ان دا نائٹ کہنے کی کیا ضرورت تھی رات میں؟ جواب اس کا یہ ہے کہ لیلن لا کر کے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ سفر رات کے ایک مختصر حصے میں مکمل ہو گیا. فقط تم هذا السفر فی جزء من اللیل, رات کے ایک حصے میں یہ سفر مکمل ہو گیا. یہاں اگر لیلن کے بجائے اللیل لایا جاتا تو اللیل کا جو لفظ ہے یہ پوری رات کے اوپر دلالت کرتا ہے. اللیل مینس فل نائٹ, اور لیلن کا مطلب جزء من اللیل, اے بٹ آف ٹائم آف نائٹ, یعنی رات کا ایک مختصر حصہ, شارٹ ٹائم آف نائٹ, ایک مختصر حصہ رات کا. اس وجہ سے لیلن لایا گیا تاکہ شبہ نہ ہو کہ اس سفر میں پوری رات لگ گئی, یعنی دس جرنی ڈیڈنٹ ٹیک لانگ, زیادہ وقت نہیں لگا,
बस मुख्तसर वक्त में यह सफर पूरा हो गया। और अपने बंदे को मैंने सैर कराया, तो ये जो सफर है, ये जो जर्नी है, एक सैर की हैसियत है, सैर। और अब्द कहा गया, अपने रसूल को नहीं, अपने नबी को नहीं, नबी के नाम को भी जिक्र नहीं किया गया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं, बल्कि बंदा कहा गया। बंदा, इसका मतलब यह है कि इंसानियत की मेराज यह है कि इंसान अल्लाह का बंदा बन जाए, यह बंदगी असल है। इसी वजह से आप देखेंगे कि जब हम कलिमा पढ़ते हैं तो लफ्ज़ अब्द पहले बोलते हैं, रसूल बाद में बोलते हैं। अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलु, क्यों? इसलिए कि अब्द के अंदर उरूज है। देखो यहां, अब्द में उरूज है, बंदा ही तो गया है। तो सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, और वो भी अब्द नहीं, मेरा बंदा अब्दी। अब्द की इजाफत ही की तरफ की गई है, और ही का मर्जा अल्लाह तबारक व तआला है। अपने बंदे को सैर कराया, और दूसरे बे लाया गया, बे, अपने बंदे को ऐसा नहीं, बे लाया गया, ये बे मुसाहबत के लिए, यानी इस पूरे सफर में हम आपके साथ थे, और ये मैयत मैयत खासा है, यानी इस पूरे सफर में आप हमारी निगरानी में थे, यानी ये जो पूरा सफर हुआ है इसमें बराबर हम आपकी निगरानी करते रहे हैं। अल्लाहु अकबर, कितनी बड़ी बात है ये बे बता रहा है, बे मुसाहबत के लिए है, हमारी निगाहों से आप ओझल नहीं हुए, बराबर आप हमारी निगरानी में रहे। तो सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम, रात के एक हिस्से में ये सफर कराया गया। कहां से कहां तक हुआ? फ्रॉम एंड टू, मिनल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम से, इलल मस्जिदिल अक्सा, टू बैतुल मक़दिस तक। फिर बैतुल मक़दिस की एक सिफत बयान की जा रही है, अल्लज़ी बारकना हौलहू, बैतुल मक़दिस तो बाबरकत है ही, हमने उसके इर्द गिर्द के एरिए को, मिनतके को बाबरकत बना दिया है। मुफस्सरीन ने लिखा है कि बैतुल मक़दिस तो मुबारक है ही, इसके अतराफ को मुबारक कहने का क्या मतलब है, मुबारक बनाने का क्या मतलब है? कहा बिकसरतिल अशजारी वल अनहारी वल खिस्बिद दाइमी, यानी यहां दरख्त बहुत ज्यादा हैं, यहां नहरें बहुत ज्यादा हैं, और यहां सरसब्जी और शादाबी चारों तरफ है। जाहिर है कि ये सब बरकत की अलामत हैं, बरकत की अलामतें हैं ये सब, दरख्तों का पाया जाना कसरत से, कसरत से नहरों का पाया जाना, चारों तरफ हरियाली और चारों तरफ सरसब्जी का होना उसके बाबरकत होने की अलामत है। चारों तरफ इस तरीके के बागात हैं, नहरें हैं, खेतियां हैं, इस वजह से इसको बाबरकत कहा गया। अब इस सफर का मकसद बयान किया जा रहा है, ये सफर किस लिए हुआ? ली माने इसलिए के, बिकॉज ऑफ दिस, इसकी वजह ये है, इसकी वजह क्या है? ली, लामज़ ली माने बिकॉज ऑफ दैट, बिकॉज ऑफ दिस, ली नूरियहू मिन आयातिना, ताके हम अपने अब्द को, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हम अपनी निशानियां दिखाएं। और यहां एक निशानी नहीं, आयातिना, बहुत सारी निशानियां हमें दिखानी है। हमने जन्नत अपनी आंखों से नहीं देखा है, हमारा नबी देख कर आया है। हमने जहन्नम को नहीं देखा है, हमारे नबी ने उसका मुशाहदा किया है। हमने नबियों को नहीं देखा है, नबी ने आदम को देखा है, यूसुफ को देखा है। हमने यूसुफ का तस्करा पढ़ा, हमने अपनी आंखों से नहीं देखा कितने हसीन थे, हमारा नबी देख करके आया है कि यूसुफ कैसे हैं। अल्लाह, हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नहीं देखा, हमसे हजारों साल पहले के हैं वो, हमारा नबी हजरत इब्राहिम को देख कर आया है।
हजरत जिब्राइल साथ में है और उनको असली शक्ल में आपने देखा सिदरतुल मुंतहा पर। कितनी बड़ी निशानी है फरिश्तों को अपनी असली शक्ल में देखना, बहुत बड़ी निशानी है। सबसे बड़ी बात तो ये जन्नत को देखना, जहन्नम को देखना, और पता नहीं आसमानों में क्या क्या असरार हैं आपने देखे। तो ये सब निशानियां हैं। लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर, ताकि हम आपको निशानियां दिखाएं। आगे कहा जा रहा है बनी इसराइल से कि मेरे अलावा किसी को मददगार मत बनाओ। ये सबसे बड़ी नाशुक्री है कि बंदा अल्लाह के अलावा किसी को मददगार बना ले, और फिर इन्हें आर दिलाया जा रहा है, अरे तुम्हें मालूम नहीं तुम कौन हो। अल्लाह बनी इसराइल से कहा जा रहा है तुम मुझे छोड़कर दूसरों को कारसाज बना रहे हो, वकील बना रहे हो, तुम्हें मालूम नहीं तुम हो कौन। जुर्रियत मन हमलना मानू, ये तुम उन लोगों की औलाद हो जिनको हमने नूह के साथ कश्ती में सवार कराया था, उनकी औलाद हो तुम। यहां ठहर कर एक सवाल का जवाब ले लेते हैं। इस कश्ती में हजरते नूह अलैहिस्सलाम की जुर्रियत तो थी, दूसरे लोग भी तो थे। तो ये क्यों कहा जा रहा है कि इसमें नूह की जुर्रियत थी और तुम नूह की जुर्रियत हो, उन्हीं से तुम आगे बढ़े हो, वो जो कश्ती में थे, वरना आबादी तो दुनिया के खास हिस्से में थी, तूफान आने के बाद सब मर गए थे, जितने लोग बचे थे डूबने से वो सब कश्ती में थे, इन्हीं लोगों से नस्ल इंसानी आगे बढ़ी है। तो नूह की जुर्रियत हो तुम, नूह की जुर्रियत उनकी नस्ल से हो। सवाल यह है कि दूसरे लोग भी तो थे जो नूह की जुर्रियत से नहीं थे। जवाब यह है कि कुछ दिनों बाद दीगर जो लोग थे वो सब मर गए, उनसे नस्ल आगे नहीं गई, तलाशो मर गए, वो सब मिट गए, बकिया बची हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जुर्रियत, उन्हीं से तुम सब निकले हो, उन्हीं की नस्ल से तुम हो। और हजरत नूह तो बहुत शुक्रगुजार बंदे थे, तो बाप अगर शुक्रगुजार था तो बेटों को भी शुक्रगुजार होना चाहिए थे। इकबाल ने बहुत अच्छा कहा है, बाप का हुक न बेटे को अगर अजबर हो फिर पिसर काबिले मीरा से पिदर क्यों करो। यानी बाप के रास्ते पर अगर बेटा नहीं चल रहा है तो उसकी मीरास से उसको हिस्सा कैसे मिलने वाला है ना। तो तुम्हारा बाप शुक्रगुजार था तो तुम बाप के नक्श कदम पर चलते हुए शुक्रगुजार बंदे बनो। लेकिन हालत यह है कि तुम्हारी पूरी जिंदगी नाशुक्रियों में डूबी हुई, कैसे आर दिलाएगा। जुर्रियत मन हमलना मानू इन्नहु काना अब्दन शकूरा, फिर बताया गया तुम माने नहीं समझाने के बावजूद, और दो मरतबा तुमने बड़ी बड़ी शरारतें की। وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ टू टाइम्स, दो मरतबा तुम फसाद करोगे जमीन में, बड़े बड़े फसाद, और दोनों फसादों के बाद तुम्हें दो बड़ी सजाएं दी जाएंगी। पहली सजा क्या थी, शरीयत मूसवी के अंदर, मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में तहरीफ और तसहीफ और दुनिया भर के मासी का इर्तिकाब, ये सब यहूदियों ने किया, ये बहुत बड़ा फसाद था। अंबिया का कत्ल उसमें शामिल है। तो अल्लाह ताला ने इनके ऊपर किसको मुसल्लत कर दिया, बाबिल और नैनवा के बादशाह, ताजदार बाबिल और नैनवा बुख्त नस्सर को इनके ऊपर मुसल्लत कर दिया, और वो एक बड़ा लश्कर लेकर इराक से चला, बाबिल से चला, फिलिस्तीन आया और इनकी ईंट से ईंट बजा दी, हजारों लोगों को कैद करके ले गया, औरतों को लौंडी बना लिया, मर्दों को गुलाम बना लिया, बेशुमार लोगों को कत्ल किया, बैतुल मक़दिस को तोड़ फोड़ डाला, फजासु खिलाल दियार, घरों में घुस गए, लो घरों में घुस गए,
औरतों की आबरू रेजी की। ये पढ़ते नहीं आप लोग कि क्या लिखा हुआ है, सब क्या है ये? उन्हीं की जगह पर तो हम आए हैं। अब हमारे अंदर कोई सुरखाब का पर तो लगा नहीं हुआ है कि भाई यहूदी अगर हरकत करें तो उस पर उनको सजा दी जाए और वही हरकत हम दोहराएं, तो हमारे अंदर कोई सुरखाब का पर तो लगा नहीं है कि हमें छोड़ दिया जाए। क्यों, आपको क्यों छोड़ दिया जाए, आप कौन है? हमने अपने बंदों को भेजा। देखो इबादना नहीं कहा, एक होता है अब्दुहू अब्दी और एक होता अब्दुल्ली अब्दुल्ली, बीच में लाम की फसल आई। ये जो आए ये हमारे महबूब बंदे नहीं थे, ये भी हमारे नाफरमान बंदे थे। तो नाफरमान बंदों के ऊपर हमने अपने नाफरमान बंदों को मुसल्लत कर दिया। नुक्ता ये मिला कि अगर मुसलमानों को देखो कि जालिम हुक्मरान उनके ऊपर मुसल्लत हैं तो समझ लो कि उन्होंने अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी में कोई कसर नहीं छोड़ी है। जालिमों का तसल्लुत इस बात की दलील है कि ये हक के रास्ते से हट चुके हैं। और जालिम उतना ही मुसल्लत होगा जितनी तुमने मासियत की है, जितने तुम्हारे गुनाह हैं उसी के बकद्र तुम्हारे ऊपर जालिमों का तसल्लुत है। अभी गनीमत है, सुधर जाओ। अभी शायद हम लोगों ने उतने पाप नहीं किए हैं कि जालिमों का मुकम्मल तसल्लुत हो और हमारे घरों में घुस जाएं। लिहाजा इससे पहले कि मासियत के उस मकाम पर पहुंचो अपने आप को पीछे हटा लो, वरना बहुत ताकतवर लोगों को तुम्हारे ऊपर मुसल्लत कर दिया जाएगा। उली बासिन शदीद, सख्त ताकत वालों को। फजासु खिलालत दिया, उनके घरों में घुस गए। वकान वादम वफूला, औरतों की आबरू रेजी की, बच्चों को कत्ल किया, बूढ़ों को कत्ल किया, औरतों को लौंडियां बना करके ले गए, मर्दों को गुलाम बना करके ले गए। तो सुधर जाओ, अपने आप को सुधार लो, वरना युवा इन वेरी डेंजरस कंडीशन, बहुत बुरी हालत में हो तुम, संभाल लो अपने आप को। फजासु खिलालत दियार वकान वादम मफूला, ये कब आया? ये 586 साल कबल मसीह, यानी हजरत ईसा अलैहिस सलाम से 586 साल पहले। इसलिए कि ईसाइयत तो हजरत ईसा से शुरू हुई है ना, इससे पहले ये यहूदी थे। तो हजरत ईसा से 586 साल, यानी 586 साल कबल मसीह, बुख्त नसर जो बाबिल का बादशाह था उसने बैतुल मक़दिस के ऊपर हमला किया और अल्लाह ने अपने इन नाफरमान बंदों से इन नाफरमान बंदों को सजा दी। हम नाफरमानी करेंगे तो नाफरमान बंदों को मुसल्लत कर दिया जाएगा हमारे ऊपर। दूसरी शरारत फिर इन्होंने की, तौबा ताइब हुए, रोए गिड़गिड़ाए, अल्लाह तो रहीम है, इन्हें माफ कर दिया। फिर इनको दोबारा फिलिस्तीन में बसा दिया गया। फिर इन्होंने शरारत की और जब इन्होंने वही शरारत दोहराई जो इन्होंने पहले की थी, तो 70 ईस्वी में रूम के बादशाह तीताउस ने, तीताउस नाम था उसका, तो ये तो अलिफ वाव सीन, तीताउस ने इसके ऊपर हमला किया, पहले बाबिल से और अब रूम से। रूम के बादशाह तीताउस ने इनके ऊपर हमला किया और इनके ईंट से ईंट बजा दी। तो दो मर्तबा इन्होंने बड़ी बड़ी शरारतें की और दो मर्तबा इनको बड़ी बड़ी सजाएं दी गई। मुसलमानों को मुतनब्बे किया जा रहा है, किस्सा कहानी नहीं है, ये मुसलमानों को मुतनब्बे किया जा रहा है कि तुम्हारे अंदर कोई सुरखाब का पर नहीं लगा हुआ है, तुम अगर वही गलती करोगे तो तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, तुम्हारे साथ भी वही होने वाला है जो इनके साथ हो चुका है। अच्छा बनने में कुछ लगता है, मैं कहता हूं बुरा बनने में तो कुछ लगता है, अच्छा बनने में क्या लगता है? लेकिन मेहनत करके पैसे लगाकर हम बुरे बनते हैं और बगैर पैसे के मुफ्त में अच्छे बनने के लिए तैयार नहीं है, सजा नहीं मिलेगी। श्योरली यू विल बी पनिश्ड, सजा तो मिलने वाली। उसके बाद फरमाया गया
इन अहसंतुम अहसंतुम लियन फुसिकुम वैन असातुम फलहा, अच्छा करोगे तो तुम्हारे लिए अच्छा है, बुरा करोगे तुम्हारे लिए। इसमें एक नुक्ता है, अहसंतुम अहसंतुम, अच्छी बात को दो दफा दोहराया गया, अगर अच्छा करोगे तो अच्छा होगा, वैन असातुम, अगर तुम बुरा करोगे तो, फिर असातुम को नहीं दोहराया गया, अहसंतुम अहसंतुम के बाद असातुम असातुम नहीं कहा गया। नुक्ता यह मिला कि भलाई को बार बार बयान करना चाहिए, बुराई को बार बार नहीं बयान करना चाहिए जी। इसी वजह से अहसंतुम अहसंतुम को दो बार लाया गया है और असातुम को एक ही बार जिक्र करके छोड़ दिया गया। उसके बाद बताया गया कि इस मुसीबत से छुटकारा कैसे मिले, ये अजाब हमारे ऊपर ना आए और दुश्मना ने इस्लाम हम पर मुसल्लत ना हो, जालिमो जाबिर का तसल्लुत हमारे ऊपर ना हो, कोई नुस्खा है? जी हाँ, नुस्खा बताया जाए, इन हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती ही अक्वम, एक ही रास्ता है ये, इन हाज़ल कुरआन, ये कुरान बताया गया, सिर्फ कुरान नहीं ये कुरान, इन हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती ही अक्वम, सबसे बेहतरीन रास्ता बताने वाला है। ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا, और ये खुशखबरी देता है उन ईमान वालों को जो नेक अमल करते हैं कि उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। ये देखिए, गोया कि अगर तबाही से बचना है तो उसका एक ही तरीका है, कुरान हकीम को सीने से लगा लेना, अपनी जिंदगी में उसको दाखिल कर लेना, जिस किताब को हमने छोड़ दिया हुआ है। उसके बाद इंसान की एक नफ्सियात को बयान किया गया है कि ये जैसे भलाई की दुआ करता है ऐसे ही ये बुराई की भी दुआ करता है। गुस्से में आकर के बच्चे के लिए बद्दुआ कर देता है, बच्ची के लिए बद्दुआ कर देता है, और माएं हैं वो तो लानत करती रहती हैं, बच्चों को बद्दुआ देती रहती हैं। तो जैसे आदमी खैर के लिए दुआ करता है वैसे ही शर के लिए भी दुआ करता है। क्यों? वजह बताएगी, वकान इंसान वजूला, इसलिए कि इंसान बहुत जल्दबाज पैदा किया गया है। कहते हैं कि हजरत आदम अली सलाम को जब अल्लाह ताला ने बनाया और जब रूह फूंकी तो सर की तरफ से रूह नीचे जाने लगी, अभी ये नाफ तक पहुंची थी कि उन्होंने खड़े होने की कोशिश की कहा कि देखो इंसान कितना अजूल है, कितना जल्दबाज है, अभी रूह पैर तक नहीं पहुंची, नाफ ही तक पहुंची और ये उठने की कोशिश में है। इसका मतलब ये है कि इंसान बहुत जल्दबाज वाकई हुआ है। अब देखो, नज़्र इब्न हारिस एक काफिर है, यह जंगे बद्र में मारा गया जी, इसने दुआ की थी اللهم ان كان هذا هو الحق, सूरह अनफाल में इसकी दुआ, فامطر علينا حجارة من السماء, ए अल्लाह अगर ये मोहम्मद हक पर हैं, इस्लाम हक है, ये दीन जो मोहम्मद पेश कर रहे हैं हक है, तो فامطر علينا حجارة من السماء, हमारे ऊपर आसमान से पत्थर बरसा, ये दुआ है, है? इसको दुआ में एतदा कहते हैं। क्या दुआ मांगनी चाहिए? कि ए अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन पेश कर रहे हैं अगर ये हक है तो फहदिना इलैही, हम सबको उसकी तरफ हिदायत दे, ये खैर की दुआ है। उसने क्या किया? अगर ये दीन हक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक पर हैं तो फामतिर अलैना हिजारतम मिन अस्समा, तो आसमान से हम पर पत्थर बरसा, ये है अजूला, वकान अलइंसान अजूला, इंसान बहुत जल्दबाज वाकई हुआ है। उसके बाद फरमाया गया कि इंसान जो है जो भी अमल करता है पूरी जिंदगी का रिकॉर्ड तैयार कर लिया जाता है और उसके गले में डाल दिया जाता है, और गले में ऐसा लटक जाता है जैसे गले में पट्टा लटक जाता है, पट्टा गले से जुदा नहीं होता,
ऐसे ही ये आमाल का जो पट्टा है उसके गले में डाल दिया जाता है। वकुल इंसान अलजमनाहु तायरहु फी उनुकी, इसके तायर को उसके गले में हम लाजिम कर देते हैं निकल। तायर, तायर अल अमल, चिड़िया को अमल कहा गया है या अमल को चिड़िया कहा गया? इंसान का अच्छा या बुरा अमल उसको चिड़िया कहा गया, चिड़िया। अरे इंसान के अमल में और बर्ड में क्या रब्त है? कहते हैं कुफार ऐसा करते थे, जब उन्हें सफर पर निकलना होता तो कोई चिड़िया बैठी रहती तो उसको उड़ाते खुश। तो चिड़िया अगर दाहिनी तरफ से उड़कर बाएं तरफ निकल जाती तो ये सफर पर नहीं जाते थे, तशाम, इससे बुरी फाल लेते थे। ऐसा जैसे आज है, बिल्ली रास्ता काट गई, अब आगे नहीं जाना है, कुछ हो जाएगा, दाईं हथेली में खुजली हो रही है, कुछ नोट आने वाला है, बाएं हथेली में खुजली हो रही है, नोट जाने वाला है, दाहिनी आंख फड़क रही है, कुछ मुसीबत कुछ अच्छा होने वाला है, बाईं आंख फड़क रही है, कोई मुसीबत आने वाली है। कौवे मामू, अब मामू आ गए, कौवे मामू मकान की मुडेर पर काव काव कर रहे हैं, कोई मेहमान आने वाला है। देखिए ये सब तवहमात हैं। लेमू लटका दो, लेमू लटका दो क्यों? बोले इससे नजर से हिफाजत होती है, नजर का लेमू से क्या लेना देना भी? सारी चीजें तवहमात हैं। ये बिल्ली इधर से उधर जाए, अब बिल्ली को इधर से उधर जाना है तो उड़ करके जाएगी, ऐसे ही जाएगी ना, और कहां जाएगी? मैंने एक दफा पूछा कि बिल्ली अगर रास्ता काट जाए तो अगर आदमी उसके बाद भी सफर जारी रखे तो कोई हादसा हो जाता है, कुत्ता अगर रास्ता काट दे तो? बोले पता नहीं। मैंने कहा बिल्ली ने क्या कसूर किया भाई, उससे गंदा तो ये, उससे गंदा तो ये। और अगर उड़ाते और बाएं से दाएं तरफ परिंदा निकल जाता तो कहते आहा, तो फिर तफा आलू तयम मनु, तो उससे अच्छा शगुन लेते और सफर पर रवाना हो जाते। गोया के इन्होंने खैर और शर को चिड़िया की तरफ मंसूब किया, इसी वजह से अमल को तायर कहा गया है। वकुल्ल इंसान अलजमनाहु तायरहु, उसके बर्ड को यानी उसके अमल को उसके गले में चपका दिया जाता है। इल्जाम में चपका देना, चपका दिया जाता, गले में लटक गया, निकलेगा कब? वह नुखरिजु लहू यौमल कियामत किताबन यलकाहु मंशूरा, फिर इसको कयामत के दिन खुली हुई किताब की तरह, गोया लिखा हुआ पूरा रिकॉर्ड है गले में लटका हुआ, खोल करके इसके सामने रख दिया जाएगा, फैला दिया जाएगा और कहा जाएगा इकरा किताबक, ये पढ़ अपनी जिंदगी का रिकॉर्ड, कफा बिनफ्सिक अल्यौम अलैका हसीबा, आज तो खुद अपना हिसाब लेने के लिए काफी है। जी जी अल्लाह उसके बाद ये फरमाया गया कि जब तक हम अपना रसूल या अपने दीन का पैगाम किसी इंसान के पास भेज नहीं देते तब तक हम उसे अजाब नहीं देते हैं, ये हमारा कानून है। पहले हम समझाते हैं, नहीं मानता है फिर हम उसको बताते हैं, और कहते हैं किसी बस्ती में अजाब आने का सबसे नुमाया जरिया क्या होता है? बोले वहां के जो बड़े लोग होते हैं, पैसे वाले लोग होते हैं, उन्हें फिस्क फुजूर में मुब्तला कर दिया जाता है। पैसा होता है, खर्च करने के लिए रास्ता चाहिए, खूब अय्याशियां कर रहे, खूब अय्याशियां कर रहे, अल्लाह की राह में देने के लिए कहा जाए तो दमड़ी नहीं निकलती, और अय्याशियों में खर्च करना हो, जोड़े घोड़े की रकम पर खर्च करना हो या जोड़े घोड़े लेने हो तो करोड़ों रुपया निकल आता है। ये लोग फिस्को फुजूर में मुब्तला होते हैं, और चूंकि बड़े लोगों के ताबे होते छोटे लोग, लिहाजा वो भी फिस्क करने लगते हैं। फहका अलैहि अल-कौल, इतमा में हुज्जत हो जाता है, उसके बाद फदम मरना हम तदमीर, उनकी ईंट से ईंट बजा दी जाती है।
तबाह हो जाता। लिहाजा बड़े लोग जिनके पास पैसा है दौलत है उनको चाहिए कि वो ज्यादा अल्लाह की तरफ मायल हों, नहीं तो हम तो डूबे हैं सनम, तुमको बिल्ले डूबेंगे, तुम तो डूबोगे ही, पीछे जो लोग हैं वो लोग भी डूब जाएंगे, जो मुत्तबे हैं आपके फॉलोअर्स हैं, जो आपकी देखा देखी मेयार जिंदगी और स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ को बुलंद करने के लिए हलाल और हराम कोई तरीका भी अपनाने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो देखते हैं अरे अच्छा खा पी रहा, तो हम भी क्यों ना वही स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ इख्तियार करें। अब चाहे हलाल इख्तियार करे चाहे हराम तरीका इख्तियार करे, उसके बाद आयत नंबर 23 से आयत नंबर 37 तक कुल 15 आयत हैं, और 15 आयत में 25 अहकाम बयान किए गए, 25 अहकाम हैं। वकदा रब्बु का अल्लाह ताबुदू इल्लाइया, ये 23वां नंबर है। आयत नंबर 23 से आयत नंबर 37 तक कुल 15 आयत हैं, और इन 15 आयत में 25 अहकाम हैं, जिनमें 12 अहकाम मनहियात हैं, यानी उनसे रोका गया नहीं करना ये। अब बचे कितने, 25 - 12 = 13, कितने बचे 13, यानी 25 में से 12 मनहियात हैं, मना किया गया नहीं करना है ये, तो कितने बचे अब 13। तो 13 ऐसे अहकाम है कि कहा गया है कि करो, समझ में आ गया। 23 नंबर की आयत से सूरह इसरा के 37 नंबर आयत तक कुल 15 आयतें हैं, 15 आयत के अंदर 25 अहकाम बयान किए गए हैं, जिनमें 12 मनहियात हैं, जिनसे रोका गया है, प्रोहिबिटेड है, और 13 कितने ऑर्डर टू डू इट, वो कितना है नॉट टू डू इट, कितने 12, और डू इट बोले तो ये 13 है। अब ये आयत नंबर 23 से आयत नंबर 37 तक, नौजवान हैं आप लोग, आप लोग सूरह इसरा का मुताला करें, तफसीर ले लें, अहसनुल बयान ले लें, और तैसीरुर रहमान ले लें, इब्ने कसीर ले लें, और वो 12 मनहियात क्या हैं नॉट टू डू इट वो लिखिए, और 13 क्या है डू इट वो लिखिए। लड़कियां भी मौजूद हैं, ख्वातीन भी मौजूद हैं, वो भी इस टेस्ट में शामिल हों, और लिख करके यहाँ के जिम्मेदारान के हवाले करें, और इंशाल्लाह जुमे के दिन ऐलान होगा, फर्स्ट सेकेंड थर्ड को अच्छे इनाम से नवाजा जाएगा जी, वो लिख करके लाइए। हजरत इब्ने अब्बास ने फरमाया इन 15 आयात के अंदर जितने अहकाम हैं वो सब तौरात के अहकाम हैं, इसका मतलब ये कि जिसने इन 15 आयात के अवामिर और नवाही को समझ लिया उसने पूरी तौरात को समझ लिया। लिहाजा खवातीन को और हमारे नौजवान को चाहिए कि इन 15 अहकाम को समझें और जानें कि वो 15 अहकाम क्या क्या हैं, हैं, और फर्स्ट सेकंड थर्ड को अच्छे इनाम से नवाजा जाएगा दुमा के दिन इंशाल्लाह, ठीक है। आयत नंबर 23 से आयत नंबर 37 तक ये चीजें मना है, नॉट टू डू इट लिखना है, नॉट टू डू इट नहीं करना है, और डू इट से करना है 13, ये 12 कौन कौन है वो इसमें से निकालिए, आप तफसीर की किताबें देखिए, लड़कियां भी देखें, ख्वातीन भी देखें, और ये नौजवान भी, और दूसरों तक भी बात पहुंचा दें, अच्छा इनाम दिया जाएगा इंशाल्लाह। मैंने जिम्मेदारान से बात कर ली मुझे, मैं सोच रहा था मैं ही दे देता तो। सबसे पहली चीज जो नहीं करना है, वकदा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह, पहली चीज जो नहीं करनी है, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करनी है, न इबादत करो मगर उसी की। और फिर करो, वबिल वालिदैन एहसाना, वालिदैन के साथ मां बाप के साथ उसने सलूक करो। ये देखिए नॉट टू डू इट एंड डू इट, अबे खुद निकाल लो, अच्छा इनाम दिया जाएगा इंशाल्लाह। अभी आगे तक देख लो कितने हैं सब। उसके बाद फरमाया गया
तुसब्बिहु लहु समावातु सबउ वल अर्दु मन फीहिन, कायनात की हर शय अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही है। एक मुफस्सिल लिखता है, ये तुम्हें शर्म नहीं आती, बोलता है अमा यस्तही अहदुकुम, तुम में से किसी को शर्म नहीं आती कि जिस सवारी पर तुम सवार हो, कार पर बैठे हुए हो, मोटरसाइकिल पर बैठे हुए हो, घोड़े पर बैठे हुए हो, जहाज में बैठे हुए हो, जब कायनात की हर शय अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही है तो तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम तस्बीह बयान नहीं कर रहे, जबकि वो तस्बीह बयान कर रहे, तुमसे ज्यादा जिक्र करने वाली तो वो सवारी हुई, तो तुम्हें शर्म नहीं आती। अल्लाहू अकबर। कहा गया कि युसब्बिहु मन हौलक, तेरे इर्द गिर्द जितनी भी चीजें हैं वो सब अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे हैं। फशारिकहु मत तस्बीह, उनके साथ तुम तस्बीह में शरीक हो जाओ। बहुत बदनसीब है वो इंसान की कायनात की हर शय तस्बीह बयान कर रही हो और वो आदमी अल्लाह की तस्बीह से गाफिल हो। एक कुत्ता बैठा हुआ होता है, हम उसे हुश करके भगाते हैं, दूर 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 दूर, वो कहता है कैसा आदमी है, अल्लाह की तस्बीह तो बयान करता नहीं, मुझसे अच्छा थोड़ी है तू, मैं अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहा हूँ, कितना घटिया आदमी है तू, इंसान है तू। अल्लाहु अकबर। युसब्बिहु मन हौलक, कायनात की हर शय अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही, फशारिकहु मत तस्बीह, तो तुम अल्लाह की तस्बीह से अपनी जबान को हमेशा ताजा रखो, रतबुल लिसान रहो अल्लाह के जिक्र के साथ। यह तस्बीह कैसी होती है, ला तफ़क़हू ना तस्बीहहुम, उनकी तस्बीह तुम समझ नहीं सकते, और समझने वाला कौन, अल्लाह। क्या इल्म है, सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। एक गिलास अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहा है, कैसे कर रहा है मालूम नहीं, अल्लाह को मालूम है कैसे कर रहा है, हैंडकरचफ, यह तस्बीह बयान कर रहे अल्लाह का, अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहा है, ये हैंडकरचफ कैसे बयान कर रहा है पता नहीं, अल्लाह को मालूम। क्या जात है, क्या शान है उसकी, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाह अज़ीम। कहते हैं कि मेरे बंदे जितने हैं उनको एक बात बताई जा रही है कि वो जब कोई बात कहें तो अहसन कहें। एक होता हसन अच्छा, एक होता गुड, ये पॉजिटिव डिग्री, एक होता है बेटर, गुडर नहीं बेटर, खिलाफ कयास द बेस्ट, तो ये सुपरलेटिव डिग्री बेस्ट। तो आपको गुड भी नहीं कहना है, बेटर भी नहीं करना है, बेस्ट कहना है, अहसन, ये सुपरलेटिव डिग्री है, बेस्ट बोलना है जी। इसलिए कि उसके बाद कहा जा रहा है इन्न शैतान यंज़ग़ु बैनहुम, ये जबान बड़ी खतरनाक है, ये इस जबान के जरिए शैतान लोगों के दरमियान फसाद डाल देता है। हाँ। लिहाजा कहा गया कि जबान से अहसन बात निकालो। इस पर एक मुफस्सिर बड़ा खूबसूरत तबसरा करता है, कहता है कि इंतकाउल कलिमाती इफ्शालुन ले मुखत्ततिन शैतानीयिन, यानी चूज ऑफ गुड वर्ड्स, अच्छे अल्फाज का इंतखाब, चूजिंग ऑफ गुड वर्ड्स, इंतकाउल कलिमात, अच्छे कलिमात को मुंतखब करना, चुनना बोलने के लिए, इफ्शालुन ले मुखत्ततिन शैतानीयिन, शैतान के प्लान पर पानी फेरने वाला है। क्या मतलब, शैतान ये चाहता है कि इंसान कोई बात मुंह से निकाले जिससे फसाद बरपा हो। तो अगर कोई आदमी अच्छे वर्ड्स को इंतखाब करता है बोलने के लिए, तो गोया कि वो शैतान के मंशा, उसके मकसद के ऊपर पानी फेर देता है। तो क्यों ना हम शैतान को नाकाम करें उसकी प्लानिंग में, और जब बोले तो अच्छा बोले। कितने लोग हैं जो जज्बाती अंदाज में बयान दे देते हैं, बाद में उसके नताइज क्या होते हैं उससे उनको कुछ लेना देना नहीं होता जी। फरमाया गया वो कुल्ले इबादी यकुलुल्लती ही अहसन इन्न शैतान यंज़ग़ु बैनहुम, बोल करके तो चला गया वो, लेकिन अब शैतान वहां आधमकता है और लोगों के दरमियान फसाद की बीज बोने लगता है। इन्न शैतान यंज़ग़ु बैनहुम, क्यों, इन्न शैतान कान लिल इंसान अदुवं मुबीना, ये तो खुला हुआ दुश्मन है, ये इसका काम ही यही है कि लोगों को मुसीबतों में फंसा दे। लादा खबरदार, बी केयरफुल अबाउट टंग, जबान के बारे में बहुत ही केयरफुल रहना है, इसलिए कि इसी बात के जरिए शैतान कोशिश करता है
कि वो इंसान के दरमियान फसाद बरपा करे। फरमाया गया यौम नदउ कुल्लु नासिम बि इमामिहिम, कयामत के दिन तमाम लोगों को उनके इमाम के साथ बुलाया जाएगा, चलिए इमाम साहब आगे आ जाएं। जालिम लोग, जालिमों का इमाम कौन, चलो भाई आगे आ जाओ, पीछे जितने जालिम हो सब, जितने भी हराम खोर हैं, हराम खोरों का सरदार कौन है, इमाम कौन है, चलो आगे आ जाओ, जितने हराम खोर हैं पीछे आ जाएं। जानियों का सरदार कौन है, जरा वो आगे आ जाए, पीछे जितने भी अय्याश लोग हैं आ जाएं, तो सारे लोग अपने इमामों के साथ उठेंगे। और सबसे खुशनसीब वो लोग हैं जो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमाम बना करके आप आगे होंगे और लोग पीछे होंगे। यौमनदो कुल्लुना सिम्बे इमामिम, चलो जिन्होंने मोहम्मद की इत्तेबा की है आ जाए, तुम्हारा इमाम सामने है इसके पीछे आ जाओ। यौमनदो कुल्लुना सिम्बे इमामिम, तमाम लोगों को हम उनके इमाम के साथ बुलाएंगे। उसके बाद एक अजीब नुक्ता बयान किया जा रहा है, मन का नफी हादी व मन का नफी हादी आमा, जो दुनिया में अंधा रहा फहुफिल आखरत आमा, आखरत में भी वो अंधा ही रहेगा। वो यहां आंखों का अंधा मुराद नहीं है, यहां दिल का अंधा मुराद है। तो दुनिया में दिल का अंधा रहा, अब जब दिल का अंधा रहा, देख नहीं सकता दिल, तो हक को क्या देखेगा। अब दिल अंधा है तो हक को देख नहीं सका, और देख नहीं सका तो पहचान नहीं सका, लिहाजा वो जिंदगी भर हक के खिलाफ रहा, बातिल के ऊपर रहा। अब आखिरत में जब आएगा तो जाहिर है उसे इस अंधेपन की सजा दी जाएगी कि नहीं, वहां भी अंधा ही रहेगा। इसमें नुक्ता यह है, जब दुनिया की बात आई तो हाज ही कहा गया ये दिस, और आखिरत की बात आई तो डायरेक्ट आखिरत का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। वमन कान फी हाज ही आमा, जो इसमें अंधा रहा, दुनिया नहीं कहा गया, फहुआ फिल आखरत आम, आखरत का नाम लिया गया, क्या कहना चाहिए था, मन का नफी दुनिया आमा, जो दुनिया में अंधा रहा, फहुआ फिल आखरत, दुनिया नहीं कहा गया, हाजी कहा गया। एक मुफस्सिल लिखता है अद दुनिया ला तस्तहिक जिक्र, दुनिया की औकात ही नहीं है कि उसका नाम लिया जाए। उसके पीछे कुत्ते की तरह पड़े हुए लोग जिसका नाम लेना कुरान हकीम अच्छा नहीं समझता। अद दुनिया ला तस्तहिक जिक्र, दुनिया ये बयान किए जाने के लायक ही नहीं है, इसकी औकात ही नहीं कि इसका नाम लिया जाए। ये तो हादी कह करके दिस बोले थे, छी दिस, यानी नाम नहीं लिया गया, क्या बात। उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला से करीब होने का एक नुस्खा बयान किया गया, وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا। हम इस आयत करीमा पर जरा थोड़ा तफसील से रोशनी डालना चाहेंगे। रात के एक हिस्से में तुम तहज्जुद के लिए उठो, तहज्जुद पढ़ो, वह मिन अल्लैल, मिन तबीजिया है, पूरी रात आपको नहीं पढ़ना है, रात के एक हिस्से में और रात का आखिरी हिस्सा, यह सबसे बेहतरीन हिस्सा है कि अल्लाह तबारक व ताला आसमान दुनिया पर नजूल करता है, आवाज देता है, कौन है जो अपने गुनाहों की माफी मांगे मैं उसको बख्श दूं, कौन है जो मुझसे कुछ मांगे सवाल करे मैं उसके सवाल को पूरा करूं, कौन है जो मुझसे दुआ करे और मैं उसकी दुआ को कबूल कर लूं, कितना रहीम है, उसको क्या पड़ी है, है? लेकिन इतना मोहब्बत करता है अपने बंदों से कि वो हर रात को उतरता है वहां से, इतनी अजीमुशान जात है, आपके लिए उतर रही है और आपको कोई परवाह नहीं, खर्राटे लेते रहते, खर्राटे लेते रहते, हाथ उठाओ बताओ कि कौन कौन तहज्जुद गुजार है इसमें, पढ़ते हो, अल्हम्दुलिल्लाह। वमिन अल्लैल फतहज्जद बिही नाफिलतन लक असा अन यबअथका रब्बुका मकामन महमूदा, रात के एक हिस्से में तहज्जुद पढ़ो, नाफिलतन लक, ये आपके लिए ज्यादती है, क्या मतलब, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद पढ़ें तो उसका सवाब अलग है, और हम लोग तहज्जुद पढ़ें
तो उसका सवाब अलग है। नबी अगर तहज्जुद पढ़े तो, तहज्जुद पढ़े तो उसके लिए रफे दरजात है, आपके दरजात की बुलंदी है। और हम लोग अगर तहज्जुद पढ़े तो हमारे गुनाहों का कफारा है, क्यों? इसलिए कि नबी के बारे में कह दिया गया लियग़फिर लक अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिक व मा ताख़र, अल्लाह तबारक व तआला ने आपके अगले पिछले गुनाहों को, अगली पिछली खताओं को माफ कर दिया है। अब जब आपकी अगली पिछली खताएं माफ हैं तो आप जब तहज्जुद पढ़ेंगे तो आपकी खताओं का कफारा थोड़ी हो, इसलिए कि आपकी खताएं है ये नहीं, तो आपके दरजात बुलंद होंगे। और हम गुनहगार जब तहज्जुद पढ़ेंगे तो इससे हमारे गुनाहों का कफारा होगा। तो नबी तहज्जुद पढ़े तो रफे दरजात, और हम तहज्जुद पढ़े तो कफारतुल ज़ुनूबेना, हमारे गुनाहों का कफारा है। यह है दोनों किस्म के तहज्जुदों में फर्क। अच्छा, और कहा गया नाफिलत लक अलैका, ना कहा गया। बाज़ लोग कहते हैं कि नबी पर पहले फर्ज थी, बाद में मनसूख हो गई। बहरहाल आप पर फर्ज नहीं है, नहीं तो अलैका कहा जाता, लका है यहां। फायदा आपके तहज्जुद का असा अय्यब, इसलिए कि आपकी खताएं तो माफ हैं, दरजात कितने बुलंद हुए वो देखो। असा अय्यब आसका रब्बुका मकाम महमूदा, अल्लाह आपको कयामत के मैदान में मकाम महमूद अता करेगा। यह मकाम महमूद क्या होता है? अल मकामुल महमूद हुआ मकामुल शफाअत लि उम्मतिही, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए जहां खड़े होकर आप सिफारिश करेंगे उस स्पॉट का नाम, उस जगह का नाम मकाम महमूद है। ए है, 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 है। उम्मतियों की सिफारिश करेंगे, मेरे तौहीद वाले जो उम्मती हैं, तौहीद पर जिंदगी गुजरी है, मेरे रब उन्हें माफ कर दे, और वहीं पर आप सजदे में जाएंगे। और सजदे में ऐसा जाएंगे, सजदे से सर ही नहीं उठाएंगे। अल्लाह फरमाएगा इरफा रासक, आप अपना सर उठाइए ना, सल मांगिए तो होता हो दिया जाएगा, तो होता दिया, सर उठाइए आप। सर उस वक्त तक नहीं उठाएंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक अल्लाह ये ना कहे कि आप सर उठाइए, और वादा करता है मांगिए आप, आपको दिया जाएगा। अल्लाह, यह है हमारा नबी। कितनी मोहब्बत होनी चाहिए हमारे दिलों में हमारे नबी की है? दुनिया में हर एक हमारा सपोर्ट करता है, हमसे मोहब्बत रखता है, लेकिन ये मोहब्बत देखिए आप सख्त मुश्किल में हैं। उस वक्त कोई आपके आगे पीछे नहीं है, चारों तरफ आप देखेंगे। और जानते हैं ये कब होगा, ये किस दिन होगा? फजालिक यौमुन, बुखारी शरीफ की रिवायत है, वो दिन होगा जब तमाम अंबिया कराम, बुखारी शरीफ की रिवायत है कि तमाम अंबिया के पास उम्मत जा चुकी होगी। जरा अल्लाह से रिक्वेस्ट कीजिए, अल्लाह से हमारे गुनाहों की माफी करो। अरे भाई, हम लोग खुद मुसीबत में हैं, हम लोगों से नहीं होगा। और आखिर में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सिफारिश आ जाएगी, और वही दिन होगा कि अल्लाह आपको मकाम महमूद अता करेगा। ये है नबी का मकाम हमारे जी। ऐसे महमूद क्यों कहा गया है? मकाम तो है, महमूद क्यों है? महमूद माने तारीफ किया हुआ, प्रेज्ड, हु इज प्रेज्ड, हु इज एडमायर्ड, जिसकी तारीफ की गई हो। हे, तारीफ की गई बोले, यहां जब आप पहुंचेंगे तो अव्वलीन और आखिरीन आपकी इतनी तारीफ करेंगे कि उतनी तारीफ किसी की नहीं की गई होगी। ये हमारा नबी है। यह मकाम ही ऐसा है कि इस मकाम पर जब आपको खड़ा किया जाएगा तो अव्वलीन और आखिरीन जितने लोग होंगे आपकी इतनी तारीफ करेंगे कि उतनी तारीफ किसी की ही नहीं गई होगी। यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और आपकी फजीलत की खुली हुई दलील है कि आपको ऐसा मकाम अता किया जाएगा जो मकाम ही प्रेज्ड है। आदमी प्रेज्ड हो तो चलता है, मकाम ही प्रेज्ड हो तो ये कमाल की बात है। ये मकाम महमूद है। असा अय्यबा रब्बुका मकाम महमूदा जी, मकाम के बारे में पता चला। तो अल्लाह ताला ने आपको तहज्जुद की वजह से कहां पहुंचाया? तारीफ किए जाने वाले मकाम पर। आप तहज्जुद पढ़ेंगे तो आपके साथ क्या होने वाला है? अल्लाह आपके साथ कितना खूबसूरत अज्र से नवाजने वाला है आपको, आप अंदाजा कर लीजिए। लिहाजा तहज्जुद को लाजिम पकड़िए जी। मैं सफर में भी उसका एहतमाम करता हूँ, सफर में भी कज़ा नहीं होती अल्हम्दुलिल्लाह, टाइम बे टाइम नहीं होती कभी, सफर में भी
जी قل كل يعمل ولا شكلتي فربكم عالم بمن هو اهدى سبيلا. ये बहुत प्यारी बात बताई जा रही है कि आदमी की नशोनुमा जिस चीज पर होती है, तो आपने अगर गलत नशोनुमा की है तो आपके अंदर जितनी सिफतें पैदा हुई हैं सारी सिफतों की शक्ल खराब होगी. नहीं समझे? आपकी परवरिश हुई है गलत तरीके से, तो आपके अंदर, आपके बातिन में, आपके अंदर जितनी भी किस्म की खराबियां होंगी उन सब खराबियों की एक शक्ल होगी, खराब खराब शक्ल. और अल्लाह फरमाता है जब तुम्हारे अंदर की जो सिफतें हैं उनकी शक्लें खराब हैं, जब तुम अमल करोगे तो वही शक्ल होगी जो शक्ल तुम्हारे अंदर बुराई की शक्ल है. अल्लाह अकबर. कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलती, जी शक्ल वही होगी. हर आदमी अपने शाकिला के ऊपर अमल करता है. अंदर जिस जो चीज जो शक्ल है जिस सिफत की बुरी सिफत है तो उसकी एक शक्ल है. अब जब आदमी करेगा बुरा अमल तो बाकायदा वही शक्ल उस बुरे अमल की होगी. कहते नहीं है इंसान का अमल उसके अंदरों का परतो होता है, उसका साया होता है. समझ में आया ना? अंदर जो शक्ल है गुनाह की, बाहर जब अमल करेगा तो वही शक्ल उसकी भी होगी. लिहाजा माओं को चाहिए कि वो अपने बच्चों की तरबियत दीन के ऊपर करें, अच्छे बने, ताकि जब वो अमल करें तो अंदर जो खूबसूरत सिफत है अमल में भी वो खूबसूरती नजर आए. बताया गया सहाबा के बारे में, सीमाओं फी वजूही मिन असरिस सुजूद, सजदों का असर इनके चेहरों पर नजर आता है. देखो लोग क्या है, ये पेशानियां घस रहे, यहां घस घस करके यहां काला कर लेते. एक होता हो जाता है, एक कर लेते हैं. काय कर लिया है? बोले ताकि पता चले नमाजी. अरे पेशानी के ऊपर रगड़ करके निशान बनाना इसकी कोई अहमियत नहीं है, चेहरों के ऊपर नमाज का असर होना चाहिए. कुरान ने कहा कि चेहरों पर असर होता है, पेशानी पर नहीं. सीमाओं फी वजूही, वजह मींस फेस, फेस के ऊपर असर होना चाहिए. सीमाओं फी वजूही मिन असरिस सुजूद, तो जो अंदर आपका जज्बा है अगर वो खूबसूरत है तो आपके चेहरे के ऊपर बेनी उसी शक्ल का एक परतो नजर आएगा. जी ये मतलब. उसके बाद कहा गया कोई आदमी बिला दलील अपने आप को हक पर न समझे. फरब्बुकुम आलमु बिमन हुवा अहदा सबीला, लोग कहते हम हक पर हैं. अरे भाई क्या हक पर है? दलील है आपके पास? फरब्बुकुम आलमु बिमन हुवा अहदा सबीला, हिदायत आपको ना. बिला दलील शरई, कोई अपने आप को हक पर न कहे, दलील से कहे कि मैं हक पर हूं. उसके बाद फरमाया गया कि लोग ऐसे भी होते हैं जो सजदों में गिर जाते हैं, وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ, और अपने ठोड़ियों के बल गिर जाते हैं. यबकून, रोते हैं. وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا, ऐ है यहां कहा गया إِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهِ إِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ, जब इन पर कुरान की आयत तिलावत की जाती है तो يَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ سُجَّدًا, तो ये सजदे में गिर जाते हैं. यबकून, और रोते हैं. एक साहब बोलते हैं कि इल्म वालों का तस्करा किया गया. अल आलिम यानी हकीकी आलिम कौन? मन अबका हो इल्म हो, जिसका इल्म उसे रुला दे समझो वो आलिम है. जिसका इल्म उसको रुला ना सके वो आलिम नहीं है. ये कुरान हकीम का बयान है. उसके बाद सूरह कहफ में, हाँ नौजवान मुतवज्जे हो जाएं, बस मुख्तसर अंदाज में बयान कर देता हूं. उस वक्त का बादशाह था दकियानूस, ये बुतपरस्त था. शायद कुछ ईसा के हवारीन रहे होंगे, उनकी तबलीग से चंद नौजवान वो ईसाइत की तरफ मायल हो गए और ईसाइत कबूल कर लिया. बुत परस्ती छोड़ करके मुवहीद हो गए वो. और ये जानते हैं ये बड़े घर के लोग थे. कैसे पता चला बड़े घर के लोग थे? बड़े घर के लोग कैसे थे ये पता कैसे चला? जब पता चला बादशाह को तो बुलवाया. कहा कि सुना है कि तुम लोग
गुमराह हो गए हो? बोले हाँ, हमने बुत परस्ती छोड़ दिए। कहा कि जाओ गौर कर लो, जाओ गौर कर लो जी। उन्हें मौका दिया गया कि वो गौर करें। इसका मतलब यह है कि अगर ये बड़े घर के ना होते तो इनको गौर और फिक्र करने का मौका ना दिया जाता। वैदि तजल तुम याबुदून व इल्लल्लाह। इन्होंने मौका देखा कि हमें गौर करने का मौका दिया गया, भाग लेते। ये जितने भी नौजवान थे सब अपने शहर से भाग निकले और उसके बाद एक गार में पहुंचे। इनके साथ इनका कुत्ता भी था, है कुत्ता भी था। ये लोग गार में घुस गए, उसको कहते कहफ। इसी वजह से सूरह करीमा का नाम सूरह कहफ। कहफ किसको कहते हैं? अलगारुल वासिफिल जबल, माउंटेन के अंदर किसी पहाड़ के अंदर एक वसी गार हो, केव हो, एक वसी गार के वास्ट केव इन अ माउंटेन, किसी पहाड़ के अंदर एक वसी एक वास्ट गार हो, उसी को कहफ बोलते। उसी के अंदर चले गए और अल्लाह ताला ने उनके ऊपर नींद तारी कर दी। 300 साल तक सोते रहे ये लोग, और कुत्ता भी वहां दहलीज पर गार के दरवाजे पर 300 साल तक सोता रहा कुत्ता। अल्लाह हो। और जानते हैं दुआ क्या मांगी इन्होंने जब गार में आए? इद अवल फितयतु इलल कहफ वकालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन। ये नहीं कहा आतिना रहमतन, कहा आतिना मिन लदुनका रहमतन। एक नुक्ता बताता हूं, एक है दुआए कर्ब, आदमी तकलीफ में हो तो वो पढ़े, اللهم اني عبدك ابن عبدك ابن امتك ناصيتي بيدك ماز في حكمك عدل في قضاءك اسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. یہ دعا کر بھائی، اس میں آدمی دعا کرتا ہے، اے اللہ میں تیرے ان تمام ناموں کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں جو تو نے اپنا نام رکھا ہے، और उन नामों के वसीले से भी दुआ करता हूँ जो अभी खजाइन गैब से बाहर नहीं आए। इसका मतलब अल्लाह के बहुत सारे ऐसे नाम हैं जो अल्लाह ने किसी को बताया ही नहीं, वो गैब ही में है वो। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह तबारक व तआला के खजाइन, उनमें एक रहमत होती है जो अल्लाह सबको दे देता है, एक स्पेशल रहमत होती है। इन्होंने स्पेशल रहमत मांगी, मिल्लदुन का, तेरे पास से वो जो रहमत है वो खास रहमत चाहिए। यानी इन्होंने स्पेशल रहमत मांगी है, इसी वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया के लिए स्पेशल बना दिया जी। पूरे कुरान में आप देख लीजिए, इतना हैरत अंगेज वाकया नहीं? 300 साल तक सोते रहिए जी, स्पेशल दुआ मांगी, स्पेशल बच्चे थे वो, और स्पेशल दुआ मांग रहे, अल्लाह तबारक व ताला ने इन्हें स्पेशल बना दिया, 300 साल तक सोते। लिहाजा स्पेशल बनो, स्पेशल ऐसे बना जाता है जी। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन, अपनी तरफ से रहमत दे, यानी खास रहमत, समथिंग स्पेशल। ये तो कैसे रहमत, मिन लदुनका अपने पास। वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा, और हमारे लिए, हमारे इस मामले में हमारे लिए रहनुमाई तैयार कर। तैयार करने का क्या मतलब होता है? खाना तैयार करो, बीवी से बोलते हैं हम हय्यि, खाना तैयार करो। इसका मतलब खाना तैयार नहीं है इससे पहले, तभी तो कहा जा रहा खाना तैयार करो। ये वही कह रहे हैं कि मेरे रब ऐसा रशद चाहिए, ऐसी रहनुमाई चाहिए कि वो अभी तैयार करके दे। ये भी स्पेशल मांग रहे हैं। अरे भाई, खाना पहले से बना हुआ है, तैयार करने की जरूरत नहीं है। ये कह रहे तैयार कर, वो भी स्पेशल मांग रहे हैं। गोया के रहमत भी स्पेशल मांग रहे हैं और रशद भी, रहनुमाई भी, गाइडेंस भी स्पेशल मांग रहे। तो स्पेशल बच्चे, स्पेशल दुआ, अल्लाह ताला ने स्पेशल बना दिया। फजरबना अला आदानी फिल कहफ सिनीन अददा, इनके कानों पर मोहर लगा दी, 300 साल सख्त होते रहे। अजीब बात तो ये, 300 साल तक भूख नहीं लगी, और 300 साल के बाद जब उठे तो पूछा गया, एक दूसरे से पूछ रहे जी कितना टाइम हुआ? बोले लबिसना यौमन बाबा यौम, एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा। अल्लाह, ऐसे ही आदमी उठेगा, अल्लाह फरमाता है ऐसे ही उठेगा आदमी दुनिया से। कहने लगे पैसा वैसा है? बोले हाँ हो, पैसा तो है। बोले तो बिवरिक कुम, नोट है, नोट, वरिक माने नोट, नोट है,
तो फबासु अहदकुम, कोई चले जाए और शहर में इलल मदीनती फलियंजुर अय्युहास्का तआमन, पाक खाना लेकर के आओ, देखो अब भी कितने नेक हैं ये बुत परस्त हैं। वो समझ रहे थे वही हुकूमत आज भी है, वो हुकूमत बदल गई थी, अब ईसाई हो गए थे सब, ये समझे वही पुरानी हुकूमत होगी। बोले खाना पाक लाना, हे हे, ये जब उठे हैं तो सबसे पहले पेट की बात आई, भूख लगी, तब भी दीन को पहले रख रहे, कह रहे खाना लाना तो पाक खाना लाना, जबीहा देखना कैसे गोश्त लाना, तो हराम हराम जबीहा मत लाना। अय्युहा अज़का तुआमन फलियातिकुम, लेकर के आओ, लेकर के पहुंचे, दुकानदार ने देखा, अरे ये पैसा तो अब चलता नहीं यहां पे, लगता है ये आदमी कहीं पर दफीना पा गया है गड़ा हुआ, और हुकूमत को बताया नहीं है, मुजरिम है ये, बोले पकड़ो इसको। अब बादशाह के सामने लाया गया, उन्होंने अपनी कहानी जब सुनाई तो सारे के सारे हैरान हो गए, बोले और भी हैं, वह तो अकेला आया था खाना लेने के लिए, बोले 300 साल तक सोते रहे। अब इस पर तफसरा है, कुछ लोग कहते हैं कि तीन थे चौथा उनका कुत्ता, सयकुलुना सलासतु राबिउहुम कलमु सलासमिन, तीन थे राबिउहुम चौथा उनका कुत्ता, वयकुलुना खमसतु सादिसुहुम कलबुहुम, और कहते हैं कि वो पांच थे छठा उनका कुत्ता, रजमम बिलगबी, अटकल बातें, वयकुलुना सबातु वसामिनुहुम कलबुहुम, और बाज लोग कहते सात थे आठवां उनका कुत्ता। दो कौल जिक्र करके अल्लाह ने कहा ये दोनों अटकल बातें हैं, लेकिन सात का जिक्र करने के बाद ये फरमाया कुर रब्बी आलमु बेइद्दती, हजरत इब्न अब्बास कहते मुझे मालूम है तादाद कितनी है, जी सात थे आठवां उनका कुत्ता था, इसलिए कि दो कॉल पेश करके उसके ऊपर रजमम बिलगैब कहा गया, ये अटकल बातें, लेकिन जब ये कहा गया कि सात थे आठवां उनका, इस पर तफसरा नहीं किया गया, हजरत इब्न अब्बास कहते हैं मुझे मालूम हो कितने थे वो सात थे आठवां उनका कुत्ता था, बोले ये कुत्ता बाद में क्यों कहा गया, बोले नेक लोगों के साथ रहने के बाद भी कुत्ता वली नहीं हो गया, वो कुत्ता ही है वो कहते हैं कुत्ता जो वली हो गया था, और वली हो गया तो उसके सामने तमाम कुत्ते अदब से बैठे रहते थे, क्या है माँ का, बोले तो कुत्ता ही होता है, बोले बार बार कुत्ता ही कहा जा रहा है, बोले वली नहीं हो गया, इंसान नहीं हो गया, बोले तो क्या किताब है। तो आगे अभी हजरत मूसा और खजीर का, ज़ुल्करनैन का आक्या, आगे 16वें पारे में भी आगे तक यह सूरा चली गई है, तो बकिया तफसील इंशाल्लाह कल बहुत ज़बरदस्त होगी इंशाल्लाह। अल्लाह हमें नेक अमल अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वाखुर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।